मोस्ट बजट गेमिंग पीसी 25,000 में सिर्फ आपके लिए। और ग्राफिक्स कार्ड भी तो है इसमें। GTA 5 जैसा गेम में, हाँ बिल्कुल यार, GTA 5 तो नॉर्मल ही है। GTA 5 में एवरेज 110 प्लस FPS मिल जाएगा। साइबरपंक 2077 में एवरेज 60 प्लस FPS मिल जाएगा। और कॉल ऑफ ड्यूटी वॉरज़ोन में एवरेज 110 प्लस FPS मिल जाएगा। फोर्जा होराइजन में एवरेज 90 प्लस FPS मिल जाएगा। वैलोरेंट में एवरेज 500 प्लस FPS मिल जाएगा। फोर्टनाइट में एवरेज 160 प्लस FPS मिल जाएगा। माइनक्राफ्ट जैसा गेम में एवरेज 550 प्लस FPS मिल जाएगा। गॉड ऑफ वॉर में एवरेज 50 प्लस FPS मिल जाएगा। और काउंटर स्ट्राइक 2 में एवरेज 100 प्लस FPS मिल जाएगा। अगर आपको इस पीसी को बिल्ड करना है या फिर स्पेक्स जानना है, फिर तो यार आपको लॉन्ग वीडियो देखना पड़ेगा। लॉन्ग वीडियो कहाँ है? यहाँ नीचे रिलेटेड वीडियो में।